आजमिनम बसम वरह वक़ातम सामिद कैसे हैं आप सब उम्मीद करते हैं कि आप सभी अल्लाह तरह से खुश होंगे आज की हमारी हज़रत हजिलाज़िला ताल की ईमान रफुदास्तान ने हयात की एपिसोड नंबर बयालीस है हम आप सबको खुश आमदीद कहते हैं इससे पिछली वीडियो में हमने बात की थी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वख्तल अलामों का अल्लाह बीलाजी तुन की ज़ुबानी कैसे जिक्र फ़रमाया आज की वीडियो में हम इसी बारे में बात करते हैं मजीद आके चलते हैं हम ऐसे ही एक बार नबी करीम मेरे पास मेरे होजरे में तशरीफ़ लाए कि मेरे पास खजूरों का ढेर रखा है फरमाने लगे बिलाल ये क्या है मैंने अर्ज़ की ईमानदारी के लिए जमा की है कहने लगे बिलाल तुम्हें जहनम की आग से डर नहीं लगता जाओ इन्हें अल्लाह की राम खैरात करो और यह ख्याल दिल में ना रहो कि तुम्हारे पास कोई कमी हो जाएगी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान के अलावा गरीब मुसलमान या नौ मुसलमों के खाने पीने का बंदोबस्त भी मेरे जिम्मे ही था उन लोगों के लिए मस्जिद नबी के एक हिस्से में एक चबूतरा बना दिया गया था उनका कोई जरिया माश नहीं था और ये दीगर अहल ईमान के एहतियात खैरत और सदक़ात पर गुजर बसर करते थे ये लोग अहल सुफा के नाम से भी जाने पहचाने जाते थे और अक्सर अकात यही लोग फाकों से दो चार भी रहते थे ऐसे मौक़ों पर हजू नबी करीम सलील ख़ुद भी उनके साथ फ़ाका फरमाते थे दरअसल सुफा की कफालत सारे मुसलमानों की जिम्मे थी मगर नबी करीम वसल्लम उन्हें अपने ख़ानदान जैसा ही समझते थे और हर मुमकिन तौर पर उनकी देखभाल भी फरमाते थे उनको अपने घर से कपड़ा वगैरह भी भिजवाते रहते थे माले गनीमत में भी उनका बाकायदा हिस्सा रखते थे हजू नबी करीम ने मेरे अलावा रजील तभी उनकी खबरगेरी पर मामूर किया हुआ था हम हर रोज़ नबी करीमल व उनके मसायल और मुश्किल से आगाह करते और हत बस आप कोशिश करते हैं कि उनकी खिदमत सर अंजाम देते रहें फातिमा रजी अल्लाह तहा के आकद के बाद उस जिम्मेदारी की सारी की सारी जो बोझ थी जो बोझ था वो मेरे पास उम्मे ए और उम्मे ग भी आई वो भी मेरे साथ पेश पेश थीं इस खिदमत में इनके अलावा उम्मे सलीम और उनके बेटे अंस तलहा इबन मसूद अबू राफ़े और उस्मान बिन माजून की बेवा रजी ला तम की खोला भी इस काम में हाथ बटाते रहते थे नबी करीमल वसम को शुभ का इतना ख्याल था कि एक मरतबा जब हर फातमा रजील् ताली ने रोज़ रोज़ की मेरत मशक्क़त से तंग आकर उनसे एक गुलाम का सवाल किया तो आपने फ़रमाया ये मुमकिन नहीं मैं आज कल असाबा के खाने पीने के सिलसिले में फ़िक्रमंद हूँ मैं कुछ कर सकता तो पहले उनकी मदद करता तुम तो एक काम करो तुम रात को सोते वक्त सुबह लाला अल्लाह अकबर की तस्वीर पाठ कर सोया करो इनशाला परेशानी ख़त्म हो जाएगी फातमा रजील तहले की फाका कशी और मफलूक इलाहाकी से खुद भी वाकिफ थी वो खामोश रही हजू नबी करीम सलील वसम के घर का पानी भरना भी मेरा काम था कभी कभार खाना पकाने में भी मैं मदद दे दिया करता था और आटा तो अक्सर मैं ही बूंदा करता हजू नबी करीम से खुद भी कभी कभी आटा गूँध दिया करते थे बल्कि वो अक्सर उम महाम के साथ घर के काम काज में भी हाथ बटाया करते थे मुखसर ये कि नबी करीम सल्लम के घर का कोई भी छोटा मोटा ऐसा काम नहीं था कि जिसके करने की शादत मुस्तकिल या किसी न किसी वक्त उस गुलाम के हिस्से में न आई हो इन से सेहदा बरा होने में मुझसे बहुत सी कोताहियाँ भी हुई होंगी अल्लाह ताला मुझे माफ़ करे मैं बिलाल सिया ग़ुलाबन ग़ुलाम नबी आली मकाम अलीसलातलम का एक बेदाम ग़लाम उनका मतम दरोगा मतब बावर्ची और चौबदार, चौकीदार असाबरदार पेशकार मेहमानदार झा खमत गुजार खाजन हर सुबह उनको नमाज के लिए विदार करने वाला और उनकी खिदमत करने वाला और उनका ख़ास मौजिम था मौजिम की हैसियत से मैं हर वक्त नबी करीम की खिदमत में रहता और खादम रसूल सलम की हैसियत से हर वक्त नबी करीम के कदमों में क्या वजीफ़ा था मेरा अल्लाह का कर और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्ला वसम की चोखट मैंने दमिश्क में कुछ लोगों को यह भी कहते सुना कि इस्लाम तलवार के जोर से फैला है कैसी हमाकत की बातें करती हैं वो लोग ये छोटा सा नहीं, नुकता नहीं समझते नुकता दिन फसल काटने का नहीं फसल बोने का नाम है सिर्फ अल्लाह तबारक वाली फसल काटता है उससे डरना चाहिए ऐसी गैर संजीदा सती बातें जहनी याश के दायरे में तो आ जाती हैं लेकिन मुसनफाना जिम्मेदार सोच की कसौटी पर पूरी नहीं उतरती मुझ जैसे लोगों को जिन्होंने इस्लाम को एक बीच से तनावर दरख्त बनते हुए देखा ऐसी बातें बड़ी बचकाना महसूस होती हैं कहाँ हमारी तरबियत की एहतियातें कि जुबान कट जाए जो एक लफ्ज भी इधर का उधर हो जाए लफ्ज तो लफ्ज़ लहजा भी गलत हो जाए तो गिरफ्त में आ जाए और कहाँ ये अल्ला तलल्ले के जो जी में आया बग़ैर सोचे बगैर समझे बगैर तस्दीक के कह डाला दरअसल हमारी तरबियत में एहतियात का अंसर हमारे दीन का सदका है यह अल्लाह का कलाम है ये अल्लाह के रसूल सल्लम के हैं ये बात अल्लाह के रसूल सल्लम ने अल्लाह ताला के हुक्म के तहत की है ये कौल उनकी अपनी ही झासीत में शामिल है ये फ़र्ज है ये वाजिब है ये हराम है ये सुन्नत है ये मुस्तहब है ये मुबा है ये मकलूब है इस कदर केाम से हमें उनके फ़र्क समझाए जाते कला में के बयान करने पढ़ने सुनने और उन पर अमल करने के आदाब अलग बताए जाते थे और नबी सल्लम के अल्फाज को कलाम लाही से वे तौर पर अलग करके उन अमल करने और उनकी इशात करने के आदाब भी अलग सिखाए जाते थे हम अल्लाह तल्फा की तुझी अपने सल्लम की ज़ुबान से सुनते और उनके अमल में देखते उनका बौौर मुताल करते और जो देखते सुनते उसे जहन में महफूज कर लेते और उसी तरह हर बहर लोगों को मुंतकिल कर देते हमें न सिर्फ उन पर गौर वफ़िक्र की इजाज़त ही बल्कि हुक्म था लेकिन किसी किस्म की राय जनी और हाशिया आरई गुना ही अजीम के तुमरे में आती थी और हम सबको अपनी आख भी अजीब थी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपने इशादात की वजाहत कभी तो उस सियाक व सबाक ही से हो जाती जिनमें वो अल्फाज कहे जाते कभी हम सब बैठ कर उस पर फिक्र करते और जब तक अपने अफज किए हुए नतीजे की तस्दी खुद अदूनबी करीम से ना कर लेते उन्हें किसी के आगे दोहराने की जरूरत ना होती

जो कि इंसान गलती का पुतला है उसकी हज़ार हज़ार माफ़ियाँ मांग के और जिसके सामने बयान करते उसको भी तल्कन करते कि वो मजीद तस्दीक भी कर ले ये, ये, ये सब कुछ इसलिए था कि मुसलमान अपने हर कौल और फेल के लिए सिर्फ और सिर्फ अपने अल्लाह को जवाब दे है। और वो किसी सूरत में भी अल्लाह की गिरफ्त में नहीं आना चाहता मेरे दमिश के दोस्तों पर कभी ऐसी जिम्मेदारी पड़ी ही नहीं उन पर तकीक व तस्दीक के दौर तो गुजरे ही नहीं इसलिए मुझे इनकी बातों पर गुस्सा नहीं तरस आता है अल्लाह ताला बनी नो इंसान को उसकी फिक्री सद्दीत पर के शर से महफूज भी रखे मैं जब इनसे पूछता हूँ कि कोई एक फर्द कोई एक शहर एक कबीला मिसाल के तौर पर पेश करें जिसे इस्लाम लाने के तौर पर मजबूर किया गया हो कि इस्लाम ले आओ तो उसका उनके पास कोई जवाब नहीं होता उन्हें गालबा ये इल भी नहीं कि अगर कोई मुसलमान किसी को ज़बरदस्ती इस्लाम लाने पर मजबूर करे तो वो शायद नहीं हतमी तौर पर दो में जाएगा इस मामले में अल्लाह का इतबा मुख्तसर मगर दो टोक है ला चला दीन में कोई जबर नहीं कोई ज़बरदस्ती नहीं कोई तलवार कोई धमकी कोई दोस कोई लालच कोई दबाव कोई रिश्वत इंसान को अहले ईमान नहीं बना सकती इस फैसले का तो बनता मजाज ही नहीं है यह रहला शरीक है जो तय करती है कि किसे ईमान लाने की तोफीक दी जाए

कि तलवार के जोर पर इस्लाम फैला है इस्लाम तलवार के जोर से फैला है लेकिन आप किसी बात को किसी भी हद तक नामुमकिन साबित कर दें फिर भी आपको ऐसे लोग हमेशा मिल जाएंगे जो उसे यकीन ही कहते रहेंगे इस किस्म की बातें करने से पहले उन्होंने इतना तो अल्दात फरमाया होगा कि अगर इस्लाम को तलवार ही के जरिए फैलाना मकसूद होता तो इस्तिदल की क्या जरूरत थी जो कि पुरानी मजीद के दो तोह हिस्से से ज्यादा पर फैला हुआ है इतना जरूर हुआ कि हमें तशद के खिलाफ जिहाद का हुक्म मिल गया और तशद की भी यही वजह थी कि दुश्मनान इस्लाम के पास इस्लाम के दलाल का कोई जवाब नहीं था और वो जिच कर अपनी ताकत से हमें कुचल देना चाहते थे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिर लमात के बारे में मैं ये कह सकता हूँ कि उनकी वफात ना तो अचानक हुई ना मतवक़ थी मैंने हसब मामूल सुबह उन्हें बेदार किया वो बाहर लाए मगर उनकी हरक़त वकलात में रोज़मर्रा जैसी चुस्ती नहीं थी सर दर्द की शिकायत कर रहे थे मुझे कहा कि उनकी पेशानी पे हाथ रख कर देखूँ कहीं बुखार तो नहीं मैंने अर्ज़ किया कि पेशानी गर्म है अदो नबी करीम वम आप आराम फरमाएं लेकिन नबी करीम वल्लम ने मेरे साथ मस्जिद जाने पर इसरार फरमाया चलने लगे तो कमजोरी महसूस कर रहे थे मेरा बाजू थाम लिया मैंने उन्हें अपने साथ लगा कर चलने दिया चलते चलते वो अचानक रुक गए और कहने लगे फिलहाल तुम्हें याद है जब हमारी पहली मुलाकात हुई थी उस दिन भी हम ऐसे ही चल रहे थे लेकिन उस दिन मैंने तुम्हें सहारा दिया हुआ था ये क्या कर वो हंस पड़े मैंने भी हंसते हुए कहा बाईस साल पहले की बात है उन्होंने फरमाया नहीं बिलल नहीं कल की कल की तो बात है सारा दिन बुखार में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारा दिन बुखार तेज से तेज होता गया आप बुखार में पड़े रहे दूसरे दिन सुबह और भी ज़्यादा बुखार था मगर फिर भी वो बिस्तर से उठे और अपनी आवाज़ की नकाहत और हाथों की लर्जिश के बावजूद इमामत फरमाई तीसरे और चौथे दिन भी सूरत हाल ऐसी रही पांचवें दिन जब मैंने सुबह दरवाजे पर दसते थी तो दरवाजा अम्माशा से दिखा रजील् तन ने खोला चेहरे पर बहुत परेशानी थी उनके अकब से नबी करीम की आवाज़ आ रही थी उन्हें सांस लेने में दुशारी हो रही थी आयशा रजील् तना ने मुझे एक बाल्टी दी और ठंडा पानी लाने के लिए कहा मैं बाल्टी लेते ही दौड़ पड़ा एक कुआ दूसरा तीसरा चौथा छोड़ता हुआ मैं उस कुएं पर भी पहुंच गया जिसका पानी मदीने में सबसे ज्यादा ठंडा था बाल्टी रस्सी से बांध के जल्दी से कुएं में डाली तो कुएं की तय में एक चपाका हुआ मुझे आज भी वो आवाज़ याद है मैं दिल ही दिल में सोच रहा था कि इस पानी की ठंडक फौरन ही नबी करीम के जिसम की हिद्दत ख़त्म कर देगी पानी लेकर मैं जल्दी से वापस गया और अम्मा ज़िल् त के हवाले किया मेरे पास इतना ही वक्त था क्योंकि दिन चढ़ने से पहले मुझे अपने फर्ज से सबको दोष होना भी था मैं जानता था कानून अजान की आवाज़ न पड़ी तो वो अपनी बीमारी कीबी कर करीम स्थे स्थे की प्यारी बीवी अम्माशा से दिका रज्ला के हजरे पर मैंने दोबारा दस्तक दी चेहरे की परेशानी अब कुछ कम थी मेरे दिल को भी जरा इतमान नसीब हुआ अम्मायशा से जिकर रजील् ने कहा उस सुबह तो हवा भी इतनी तेज थी और दरतों के पत्तों की सरसराट ने भी मेरी आवाज की बहुत सी खूबियों को दबा दिया था मेरी आवाज में वो रचाऊ की पैदा नहीं हो नहीं हो रहा था जो मैं अक्सर महसूस किया करता मेरा जी चाहता कि मैं को साकिन कर दूँ पत्तों की सच को रोक दूँ फिर शहादत रिसालत अलैहि वसल्लम के अल्फात पर मेरे जहन में अपने नबीम की तकलीफ का ख्याल आ गया जिसने मुझे परेशान कर दिया था लेकिन हर महजिन को ये जानना जरूरी है कि उसकी अजान का हुसन कानों से नहीं दिल से परखा जाता है कान तो महज एक बैरूनी आला है दिल इंसान का बान है अगर नबी करीम से शाद फरमाया कि ये मेरी बेहतरीन अजान थी तो वाकई वो मेरी बेहतरीन आजाद थी दो दिन तक नबी करीम को कभी होश आ जाता जा कभी बेहोशी तारी हो जाती मैं इस तमाम अरसे में उनकी जोखड़ पर बैठा रहा जब मुझे पानी लाने के लिए कहा जाता जा मैं दौड़ पड़ता दौड़ने से मुझे अपने जहन का बोझ हल्का होता हुआ महसूस होता लगता था कि मेरा हर कदम उनकी बीमारी दूर कर रहा है ये मैं नहीं जानता था कि हर कदम पर मंजिल दूर होती चली जा रही है मैं हर दफ़ा एक नए कुएं से पानी लेकर आता एक नए जज्बे के साथ पानी लेकर आता इस ख्याल से कि अगर एक कुएं के पानी से बीमारी दूर नहीं हुई तो शायद दूसरे कुएं के पानी में कोई ऐसी तासीर मौजूद हो कि जिससे इफाका हो जाए इस तरह एक एक करके मैंने मदीना के साथ कुओं का पानी लाकर अम्मा ला कर अम्मायशा तआला ना की हवाले कर दिया ना ने यह पानी अलग अलग सात बर्तनों में रख लिया ये बर्तन दीगर अजवाज मुतहरात के हजरों से भी आए थे हम माशा से बारी बारी उनमें कपड़ा भिगो भिगो कर नबी करीमलम के बदन पर रखती ताकि बुखार की हिद्दत जो है वो कम हो जाए आठवें दिन नबी करीम की हालत में अचानक एक तब्दीली है सुबह उन्होंने दरवाज़ा खुद खोला और बैठ तशरीफ लाए सर पर सफेद पट्टी भी बंधी हुई थी इतने में उबैदुल्ला बिन अब्दुल्ला आए और नबी करीम से अर्ज की कि लोग आपके साथ नमाज पढ़ने के लिए बेताब हैं हजू नबी करीम फरमाया कि मैं अबू बकर की नमाज से मैं अबू बकर से नमाज की इमामत के लिए क्यों ना कहूँ यह हुक्म सुनकर मैं चलने ही वाला था कि अम्मा ने की कि यार मेरे वालिद बहुत रकीकुल कुल कल उनकी आवाज़ भी बहुत धीमी है वैसे भी कुरान की तिलावत करते वक्त अक्सर उन पर रिकारी हो जाती है वो आपकी जगह मेहराब नबी अलैहि वसल्लम पर खड़े होकर नमाज नहीं पढ़ा सकेंगे ये सुनकर नबी करीम सल्लम ने मुझे दोबारा हुक्म दिया कि मैं अबू बकर को उनका पैगाम पहुंचा दूं। इस पर एक मरतबा फिर सब ने अर्ज़ की कि आप उनकी तबीयत से वाकिफ़ हैं वो तो आपकी अलालत ही की वजह से अपनी होश वह गंवा बैठे हैं वो ये जिम्मेदारी नहीं निभा पाएंगे इस मरतबा उन्होंने मुझे जोर देकर कहा तुम अबू बकर से कहो कि नबी करीम स फरमान है कि वो इमाम ये नबी करीम का फैसला था हम सब नमाज के लिए रवाना हो गए अबू बकर हसब हुम इमामत के लिए खड़े हो गए और नमाज शुरू होगी इतने में हजू नबी करीम वसलम अली रज़ील्ला तु और फ़जल बी नवास रजील्ला तुम के शानों पर हाथ रखे मशे में तशरीफ़ लाए और अबू बकर बकरीक रजील्ल्ला तुम के साथ खड़े हो गए अबू बकर ने उन्हें देख कर फ़ोर उनके लिए जगह छोड़ना चाहिए मगर नबी करीम करीमलम ने उन्हें इशारे से हुक्म दिया कि वो नमाज़ पढ़ाते रहें और ख़ुद उनकी इमामत में नमाज़ भी अदा फरमाई इसी तरह एक मरतबा हदूनबी करीमलम ने तबू के सफर में अब्दरमान बिन औफ की इमामत में भी नमाज अदा फरमाई थी हुआ यह था कि हदू नबी करीम वसलम को वजू में देर हो गई थी और नमाज का वक्त निकला जा रहा था चुनाचे लोगों ने नमाज पदा होने के खौफ़ से अब्दरमानबिन औफ को इमामत के लिए कहा अभी उन्होंने एक ही रगत पढ़ाई थी कि नबी करीम तशरीफ लाए शीफ़ लाएरम बिन औफ रजील तु ने उन्हें अपनी जगह पर देखा तो अपनी जगह देनी चाहिए मगर उस दिन भी नबी करीम ने उन्हें इशारे से रोक दिया और उनकी इमामत में नमाज अदा की सबके सलाम फेर लेने के बाद उन्होंने एक बाकी रकत अदा की नमाज पढ़कर उन्होंने फरमाया आप लोगों ने अच्छा किया कि कियाफ़ के पीछे नमाज पढ़ ली हर नबी को अपनी मौत से पहले कम अज कम एक नमाज अपने किसी मुतफी पैरोकार की इमामत में जरूर अदा करना होती है उस दिन जब मस्जिद नबी में यह वाक़ दोहराया गया तो नबी करीम सल्लम के दो साल पहले के ये अल्फाज याद करके मेरा दिल बैठ गया आज उन लफ्जों के माने ही कुछ और हो गए थे नमाज से फारग होकर उन्होंने उहद के शुहदा के लिए दुआ फरमाई और फिर आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए घर तशरीफ़ ले गए लगता था कि चलने में उन्हें बहुत तकलीफ महसूस हो रही है मुझसे उनकी हालत देखी नहीं गई तो मैं दूसरी तरफ चलने लगा मुझ जैसे कम फहम को भी अंदाज़ा हो गया था कि अब वक्त बहुत करीब है सब चेहरों पर यही तसर था हर एक का रंग उड़ा हुआ था कि नबी करीम के जाने का वक्त आ चुका है मौतम सामीन ये थी आपके लिए अदे बिलार रजील्ला ईमान अफर आस्तान हयात की एपिसोड नंबर बयालीस जो कि यहाँ पर मुकम्मल होती है अपने अख्ताम को पहुँची है हम उम्मीद करते हैं कि आपको अद बिला रजील्ला की ईमान अफरोज आस्थान हयात की एक सीरीज़ आपको ज़रूर पसंद आ रही होगी जल्द ही इनशाला के मुकम्मल होने के बाद एक और सीरीज़ भी आपकी खिदमत में पेश करने वाले हैं हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो ये सीरीज ज़रूर पसंद आएगी अगर ऐसा है तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको किस टॉपिक पे किस उनवान पे किस इमाम के बारे में किस ओलिया के बारे में सहाबा के बारे में कोई मवाद कोई डाटा कोई वीडियो चाहिए तो हमें ज़रूर बताइएगा और अबाउट सेक्शन में आप जाके आप हमें ईमेल भी कर सकती हैं और ईमेल में जा कर आप हमें कोई कहानी भी भेज सकती हैं हम आपकी कहानी को ज़रूर वीडियो बनाकर शाय करेंगे अल्लाह तबारक वाली सब का हामी मनासर हो आमी